गुड मॉर्निंग, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक. सो वेन एवर एप्लीकेशंस आर बीइंग फिल्ड इन, सो देर इज ऑलवेज ए क्यूरियोसिटी टू नो हाउ मेनी पीपल हैव अप्लाइड, वेदर दिस नंबर इज हायर देन लास्ट ईयर और दिस नंबर इज लोअर देन लास्ट ईयर एंड वट इज गोइंग टू बी लेवल ऑफ कॉम्पिटिशन. सो यस्टरडे आई पोस्टेड वन वीडियो, इन दैट आई डिस्कस द नंबर ऑफ एप्लीकेशन बाय दैट टाइम. Now, as the day progressed, the momentum of number of application picked up and the speed was very high. And at around 8:30, one of the candidate posted a comment stating that the total number of applications or registration have already crossed 5,72,000. So, what will be the ultimate number? Now, late night, you have also observed that the date is extended by 1 week. Now the revised date is 28th of August 2024. Last year also the date was 28th August 2024. So on the last date, closer of the application, last year the IBPS received 6,68,000 applications plus. Now this time we have already crossed 572 by 8:30 p.m. last night. And by the time I am making this video, this might have well crossed 6 lakhs because I am not having the latest number. But I feel by the speed, the application filled in yesterday due to last date, but the date was ultimately extended. The number already crossed 6 lakhs, might have crossed 6 lakhs. So this year, there is a strong possibility that the total number of registration may be higher than last year. This is you can say contradictory to many people saying that very less people are going for banking job, they are not applying for banking job and this and that. There are a lot of stories are going around the corner. But that is not the truth. Why? Because unemployment is rising this country like anything. And even private sector is not able to provide the jobs. You must have observed and read the recent news items where some of the private sector, large names, they have retrenched the employees. So where all these people will go? They will apply wherever job exists. And where job exists? It may be in railways, and still we have to see some meaningful notification in railway, unlike 2019. The last biggest recruitment notification was 2019 in railways, and that was completed in stretches. And since 2019, lot of notification have come in banking sector. Similarly, SSC. Although some people say the vacancies in SSC is reasonably good, but mostly vacancies are coming in postal. And some of the people, those are joint postal, they are not comfortable, they are still applying for banking jobs. So this is a contradiction. Some people say people are going from banking to SSC, but I get lot of calls, those have already selected in SSC, got not good posting, they are again trying to come to banking. Some people, those are already working in FCI, they are trying to come to banking. Some people, those are working in EPFO, they are still trying to come in banking. So this moving from one sector to another sector is a, you can say, dynamic concept. So you can't say that people are not coming to this sector, people are not going to that sector, people are not going for this. No, this is a wrong interpretation by some people. The real issue is employment is scarce. And wherever you get employment, you are applying for it. And that's why, despite any factor that may be bothering many candidates, the number of applications this year going to be most likely, this is again an estimation, higher than last year. It may be around same number, it may be 30, 40, 50,000 higher, maybe 1 lakh higher. That is what we are getting the trend. But there are no feeling coming that this number will be lesser than last year. So competition is going to be there. We should focus on our preparation and we should not be carried away by the false, you can say, narrative
that competition is going to be less, less people are opting for banking job. I don't think that is a real picture. Real picture is lack of opportunities. Real picture is lot of offers and more people looking for it. So be focused on your study, prepare well. Competition is not going to be easy like previous years. God bless you all. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे. IBPS PO के applications भरे जा रहे हैं और हमेशा एक curiosity होती है कि इस बार ज़्यादा है application या कम है या competition ज़्यादा होगा या कम होगा. तो उसके लिए natural है कि हम बार बार track करते हैं कि क्या level है applications का. इसको लेके कल मैंने एक वीडियो डाली थी कि अभी तक कितनी registrations हो चुकी है. उस समय तक संख्या कम थी मगर कल बहुत तेजी के साथ लोगों ने रजिस्ट्रेशन कराई और ये आंकड़ा 8:30 बजे तक 5,72,000 को क्रॉस कर गया. और जब हम आज ये वीडियो बना रहे हैं हो सकता है ये आंकड़ा 6,00,000 को ऑलरेडी पार कर चुका हो. अगर हम इसको पिछले वर्ष के मुकाबले कंपैरिजन करना चाहते हैं तो हम देखेंगे कि पिछले वर्ष भी जो टोटल एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन थी क्लोजिंग डेट पे 6,68,000 प्लस थी. पिछले साल भी 28 अगस्त तक एप्लीकेशन ली गई थी, इस साल भी डेट बढ़ा दी गई है एक हफ्ता, तो 28 अगस्त तक अब एप्लीकेशन ली जाएगी. जिस तरीके से एप्लीकेशनें भरी जा रही हैं उसके अंदर ऐसा प्रतीत हो रहा है, ये एस्टिमेशन है, कि इस साल का आंकड़ा पिछले साल के आंकड़े से अधिक रहने की पूरी संभावना है. रहता नहीं रहता ये तो वक्त ही बताएगा, क्योंकि कई लोग कह रहे थे कि काफ़ी लोग बैंकिंग को ऑफ नहीं कर रहे हैं, बैंकिंग को अप्लाई नहीं कर रहे हैं, इसलिए कम एप्लीकेशन होगी. वो सब मिथ्या साबित हो रहा है. क्यों हो रहा है? वास्तविकता क्या है? वास्तविकता ये है कि देश के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ती जा रही है और ये गहराती जा रही है. इवन प्राइवेट सेक्टर के अंदर भी हम देख रहे हैं रिसेंट पास के अंदर काफ़ी सेक्टर्स के अंदर रिट्रेंचमेंट भी शुरू हो गई है. वो लोग भी मार्केट के अंदर उन जॉब्स के लिए जा रहे हैं जहां पर जॉब उपलब्ध है. और जो ये कई लोग एक अपने मन में भ्रम डालते हैं कि भाई लोग SSC की तरफ जा रहे हैं, रेलवे की तरफ जा रहे हैं, तो उसमें भी अगर हम ध्यान से देखें तो रेलवे में एक मीनिंगफुल नोटिफिकेशन 2019 में ही आया था और काफ़ी वर्ष लग गए उसको कम्प्लीट होने में. अभी कोई बहुत ज़्यादा वैकेंसीज का नोटिफिकेशन सामने नजर नहीं आया है रेलवे के अंदर. SSC में भी जो नोटिफिकेशन आ रहे हैं उसमें अधिकांश पोस्टें पोस्टल के अंदर निकल के आ रही हैं और जब लोग पोस्टल के अंदर जाते हैं तो वो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं है, क्योंकि काफ़ी लोगों के कॉल आते हैं, उनकी जॉब लग चुकी है मगर वो अभी फिर बैंकिंग के लिए तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि जब तक उन्होंने ज्वाइन नहीं किया था तो उनको अच्छा लग रहा था कि हमें जाना है SSC में. पर ज्वाइन करने के बाद वहाँ की कंडीशंस देख के या जितनी मेहनत उनको करनी पड़ रही है, जो भी रीज़न है, क्योंकि मुझे नहीं पता, मुझे तो आप लोग बताते हो वही मैं समझ लेता हूँ कि सच ही है, तो उनमें से भी काफ़ी लोग मैंने देखा है बैंकिंग की तरफ दोबारा अप्लाई कर रहे हैं. इसी तरह FCI में कई लोग चले गए थे, उनके भी कॉल आ रही है कि सर मैं बैंकिंग में दोबारा आना चाहता हूँ या बैंकिंग की तरफ करना चाहता हूँ, क्या मैं कर लूँ. वो लोग भी अप्लाई कर रहे हैं. काफ़ी लोग EPFO में गए थे, वो भी बैंकिंग की तरफ अप्लाई कर रहे हैं. तो एक सेक्टर से दूसरे सेक्टर में आना जाना लगा हुआ है. बैंकिंग से बहुत लोग SSC में जा रहे हैं, बैंकिंग से बहुत लोग FCI और EPFO में गए हैं. तो इसी तरह से वहाँ से इधर आना, इधर से उधर जाना, ये चलता जा रहा है, क्योंकि कई चीज़ें व्यक्तिगत लाइकिंग डिसलाइकिंग पर भी डिपेंडेंट होती है. किसी को कंफर्टेबल पोस्टिंग मिल गई वो उस सेक्टर में चलता जाएगा, किसी को पोस्टिंग सही नहीं मिली तो फिर वो दूसरे सेक्टर की तरफ भागता है. अभी जैसे SBI जूनियर एसोसिएट में काफ़ी लोगों ने ज्वाइन किया, अब उनमें कई तो कंफर्टेबल है, कई अनकंफर्टेबल है. अब जो अनकंफर्टेबल है वो फिर कंपटीशन में बैठेंगे तो नंबर फिर बढ़ जाएगा कंपटीशन का. तो इसलिए मुझे नहीं लग रहा कि कोई कंपटीशन घट रहा है. कुछ लोगों का मानना था कि शायद इस बार कंपटीशन कम होगा, कम लोग अप्लाई करेंगे, ऐसा प्रतीत नहीं हो रहा. होगा नहीं होगा ये तो वक्त ही बताएगा. देखो कोई हम एस्ट्रोलॉजर तो कोई भी नहीं है, बट जो ट्रेंड बता रहा है, अगर 5,72,000 का आंकड़ा ऑलरेडी छू चुका है 8:30 बजे रात को,
तो 668 का आंकड़ा क्रॉस कर जाए तो कोई ये मुश्किल नहीं लग रहा है, क्योंकि अभी तो एक हफ्ता है और कल 8:30 बजे के बाद भी बहुत एप्लीकेशनें डली होंगी, आज अभी तक भी डल चुकी होंगी। तो अगर वो ऑलरेडी 600,000 का आंकड़ा क्रॉस कर चुका होगा तो 668 तो बहुत आसानी से क्रॉस हो जाएगा ऐसा प्रतीत हो रहा है, पर होगा नहीं होगा ये तो वक्त ही बताएगा। मगर हमें ये मान के चलना चाहिए, हमें किसी कंपटीशन को हल्के में नहीं लेना चाहिए और कैजुअल होके नहीं बैठना चाहिए कि कंपटीशन तो है नहीं है। ये भी जरूर है कि कुछ लोग कहते हैं इसमें सीरियस कैंडिडेट तो कम होंगे, वो तो हर एग्जाम में कम ही होते हैं। अगर किसी कंपटीशन में मान लो 80,00,000 लोगों ने अप्लाई किया, 80,00,000 थोड़ा ना सीरियस होते हैं। ऐसे अगर यहाँ भी मान लो 7,00,000 के करीब लोग अप्लाई करते हैं तो 7,00,000 सीरियस होंगे, ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता। पर फिर भी कंपटीशन तो है ना, क्योंकि कंपैरिजन तो आंकड़े से आंकड़े का होगा ना। अगर पिछली बार आंकड़ा 668 है, अगर ये आंकड़ा उससे हायर है तो फिर इसका मतलब ज्यादा लोग इस जॉब के लिए कोशिश कर रहे हैं, और आंकड़ा लोअर है तो कम लोग कोशिश कर रहे हैं। तो यही इंटरप्रिटेशन हो सकती है ना, क्योंकि हर आंकड़ा जो पिछले साल का है उसमें भी नेचुरली सारे लोग सीरियस नहीं थे, तो इस साल का आंकड़ा है उसमें भी सारे सीरियस नहीं होंगे, तो कंपटीशन है, ये हमें मान के चलना है। और हमें बिल्कुल भी कैजुअल नहीं होना है, और हमें बहुत अच्छी तैयारी अपनी करनी है शिद्दत के साथ, ताकि हमें नौकरी मिल सके। जिनको सेक्टर अच्छा लगता है अच्छी बात है, नहीं लगता है वो भी अच्छी बात है, क्योंकि कोई आपको फोर्स नहीं करता कि आपको एक पर्टिकुलर सेक्टर के लिए अप्लाई करना है। आप अप्लाई करेंगे अपनी जरूरत के लिए, अगर आप अनएम्प्लॉयड हैं तो आपको नौकरी चाहिए इसलिए आप अप्लाई करेंगे, दूसरे की बातों में आके अप्लाई नहीं करेंगे। इसलिए इस बात को हमेशा ध्यान में रखना है कि आपको अपने सरकमस्टांसेस के अनुसार अपना फैसला लेना है, दूसरे के हिसाब से नहीं लेना। जैसे एक पुरानी कहावत है, दूसरे का महल देख के हमने अपनी झोपड़ी में आग नहीं लगा लेनी है, ठीक है। तो हर व्यक्ति के अलग सरकमस्टांसेस है, कई बार ऐसा देखने में आता है कि दूसरे को देख के हम फैसला करने लगते हैं, वो गलत फैसला होता है। आप अपना फैसला करें अपने हालात और अपने सरकमस्टांसेस को देख के, वो हमेशा सही फैसला होगा और वही आपको सुकून दिलाएगा। गॉड ब्लेस यू ऑल।